प्रिय भाई और भौणी माने समस्तों को नमस्कार। पूर्वरु आमे समस्ते मिसी सफलतार सह अनेक बात्यार मुकाबला करिछे। हमर एक बहुत इफेक्टिव डिजास्टर मैनेजमेंट पॉलिसी अच्छी। तेणु बात्या पाई आपण माने भय करंतु नाही, सजाग रहंतु। जीवन अमूल्य, निरापद रहंतु। बात्या मुकाबला रे एडमिनिस्ट्रेशन को पूरा सहयोग दियंतु। मोर दृढ़ विश्वास आमे समस्ते एकाठी बात्या दाना को पूर्व परी सफलतार सह मुकाबला करि पारिबा। जय जगन्नाथ।